नाम संजय दत्त। जिंदगी किसी फिल्म से कम नहीं है। एक तरफ था बॉलीवुड का रॉकी और दूसरी तरफ जेल की सलाखें। नशा, केस और AK-56 तक का नाम आया। सबने कहा खत्म हो गया, मगर बाबा टूटा नहीं। वो फिर से उठा और पहले से भी ज्यादा मजबूत लौटा। मुन्ना भाई बन के दिलों में बस गया, खलनायक बन के डर भी बिठा दिया। क्या संजय दत्त सिर्फ एक्टर है? नहीं, वो एक मिसाल है जो गिरा, फिर संभला और अपनी गलती से सीखा। हीरो भी है, विलेन भी, मगर असली जिंदगी का बाबा सिर्फ वही है। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।